हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप सभी का स्वागत है आपके इस यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है ओल्ड मैकेनिकल आइडिया। और दोस्तों, मेरा नाम है अंकुर। दोस्तों, तो यहाँ पे हमने पहले वीडियो में जैसे मैंने दिखाया आपको कि डिवाइडिंग यानी रोटरी टेबल कैसे मशीन के ऊपर फिट करते हैं और उसके ऊपर कैसे वर्क करते हैं, उसके बारे में मैंने सारे के सारी इन्फॉर्मेशन आपको पहले वीडियो में दे दी है दोस्तों। तो अब बात करते हैं इसके ऊपर वर्क कैसे किया जाता है। जी हाँ दोस्तों, इसके डिवाइडिंग करने के लिए आपको जो भी पीसीडी लगानी है किसी भी जॉब के ऊपर, वो उसका सेटिंग कैसे करते हैं उसके बारे में सारी की सारी इन्फॉर्मेशन आज मैं देने वाला हूँ। और यहाँ पे मेरे पास एक जॉब है, उसके ऊपर मैं आपको थोड़ा बहुत मशीन करके भी दिखाने वाला हूँ। अगर आपको कोई प्रॉब्लम है या आपको कोई दिक्कत आ रही है तो प्लीज़ मुझे नीचे कमेंट में बताएं, मैं ज़रूर से ज़रूर आपके लिए वीडियो बना के लेता रहूँगा। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ पहले सब्सक्राइब कर दिए, बाद में वीडियो अच्छा लगे तो ही लाइक का बटन दबा दीजिए। और दोस्तों, यहाँ पे रोटरी टेबल मैंने आपको पहले वीडियो में दिखाया कि रोटरी टेबल मशीन के ऊपर कैसे फिट करते हैं, उसका बोल्टिंग कैसे करते हैं और उसको जॉब के हिसाब से कैसे यहाँ पे सेट करते हैं उसके बारे में दोस्तों। तो ये वीडियो के ऊपर मैं आपको दिखा रहा हूँ कि रोटरी टेबल यानी डिवाइडिंग के साथ यहाँ पे आप मशीन के ऊपर वर्क कैसे करते हैं, उसकी पीसीडी कैसे काटते हैं उसके बारे में दोस्तों। तो आप लास्ट तक बने रहना मेरे साथ दोस्तों। मैं यहाँ पे आपको पूरी की पूरी डिवाइडिंग के बारे में इंफॉर्मेशन देना है। वो मिलिंग मशीन के बारे में आपको पहले वीडियो बना के दे दिया मैंने दोस्तों, आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं। अगर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना दोस्तों। तो आइए शुरू करते हैं मशीनिंग दोस्तों। फ्रेंड, तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मैंने अपना जॉब सेट कर लिया है। और आपको मैंने पहले वीडियो में जैसे बताया कि यहाँ पे रोटरी टेबल का यानी डिवाइडिंग का सेटिंग कैसे करते हैं। तो यहाँ पे मेरे पास एक कार्बाइड वाला स्टूल है, मैं आपको यहाँ दिखा सकता हूँ दोस्तों। ये मटेरियल है वो SS304 मटेरियल है दोस्तों। ये बहुत ही हार्ड मटेरियल होता है, इसलिए मैं इसमें कार्बाइड का स्टूल यूज़ करता हूँ दोस्तों। तो यहाँ पे जो हाई स्पीड का स्टूल है वो मेरा ख़राब हो जाएगा, इसलिए मैं उसे बदल देता हूँ और यहाँ पे कार्बाइड वाला स्टूल लगा देता हूँ दोस्तों। तो हमारा कार्बाइड वाला स्टूल लगने के बाद हम यहाँ पे मशीनिंग थ्रो करके आपको मैं दिखाता हूँ कि रोटरी टेबल का सेटिंग कैसे किया जाता है दोस्तों। तो यहाँ सबसे पहले अपना जॉब है, उसमें जिस तरह से भी आपको मशीनिंग वर्क करना है उस टाइप का मशीन का पहले सेटिंग कर लीजिए। मशीन को पहले जितना चाहिए उतना आगे पीछे ऊपर नीचे लेफ्ट राइट करके यहाँ पे सेटिंग ले लीजिए। उसके बाद आप मशीनिंग कर सकते हैं दोस्तों। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मैंने अपना मशीनिंग का सारा सेटिंग करने जा रहा हूँ। मैं अभी आप देख सकते हैं कैसे मैं अपना मशीन का सेटिंग कर रहा हूँ। आगे पीछे ऊपर नीचे जिस तरह से भी आप चाहते हैं उस तरह से मशीन का सेटिंग कर लीजिए। और उसके बाद यहाँ पे सबसे पहले अपना जॉब है उसमें ज़रा सा टच करवा लीजिए स्टूल को, ताकि उससे हमें पता चल जाए कि हमारा सेटअप को कितना काटने के लिए कितना ऊपर या नीचे या लेफ़्ट राइट लेना है दोस्तों। यहाँ पे ज़रा सा टच करवा के यहाँ पे नाप के हिसाब से ले लीजिए दोस्तों। उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता जॉब का कटिंग रखें। और दोस्तों, अगर आप एसएस में कोई भी मशीनिंग करना चाहते हैं तो प्लीज़ यहाँ पे वाटर का पूरा यूज़ कीजिए। यहाँ पानी डालना मत भूलना, वरना आपका स्टूल ख़राब होने में दिक्कत नहीं होगी दोस्तों। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने अपना स्लॉट लगा लिया है एक को। और उसके बाद अभी मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे उस स्लॉट को रोटरी टेबल से यहाँ पे डिवाइडिंग से उसको बदल के हम दूसरा स्लॉट कैसे लगाते हैं दोस्तों। तो इसमें थोड़ा थोड़ा माप लेते जाना होगा। और यहाँ पे मेरे पास ये जॉब है, ये थोड़ा ड्राइंग का हिसाब से बनाना है, इसलिए मैं बार बार ड्राइंग देख लेता हूँ क्योंकि मेरे माप में गलती ना हो और मेरा जॉब बिगड़े नहीं दोस्तों। यहाँ पे देख सकते हैं आप, मैं थोड़ा थोड़ा करके नाप ले रहा हूँ दोस्तों और ये जॉब अच्छी तरह से मशीनिंग करने की कोशिश कर रहा हूँ दोस्तों। तो आप देख सकते हैं कैसे मैं अपना जॉब के साथ थोड़ा थोड़ा करके कटिंग कर रहा हूँ और नाप ले रहा हूँ दोस्तों। इसी से आपका जॉब अच्छी तरह से मशीनिंग होगा और जॉब बिगड़ने की या ख़राब होने की कोई भी टेंशन नहीं रहेगी दोस्तों। मेरी यही राय है कि अगर आप मशीन में पहली बार वर्क कर रहे हैं या कोई भी आप जॉब करना चाहते हैं तो प्लीज़ आहिस्ता आहिस्ता और नाप लेते जाइए और मशीनिंग करते जाइए दोस्तों। उसी में आपकी भलाई रहेगी दोस्तों, आपका जॉब बिगड़ेगा नहीं और आप एक्यूरेसी के साथ काम कर पाएंगे दोस्तों।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये मेरा जो भी एक साइड का जो स्लॉट है वो कंप्लीट होने को आया है। अभी इसमें मेरे को 4 पार्ट लगाने, मतलब 4 पार्ट में पीसीडी काटनी है दोस्तों रोटरी टेबल के साथ। तो आप देख सकते हैं कि अभी यहाँ से मैं हैंडल के साथ कैसे जॉब को घुमा रहा हूँ दोस्तों। ये साइड में एक डिवाइडिंग में एक यहाँ पे एक दिया जाता है हमें, तो उससे हम थोड़ा थोड़ा करके साइड में घुमा लेते हैं। उसके बाद आप देख पाएंगे कि यहाँ पे मेरा सेटिंग हो गया है अभी। तो मैं इसके साथ अभी दूसरा स्लॉट भी लगाने जा रहा हूँ दोस्तों। तो सेटिंग हो गया है तो ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी दोस्तों, जल्दी से हमारा काम बन जाएगा। क्योंकि हमें रोटरी टेबल के साथ काम करने में पहली बार में ही बहुत सारा सेटिंग देखना पड़ता है, उसके बाद यहाँ पे सेटिंग नहीं देखना पड़ता है। सिर्फ रोटरी टेबल घुमाए और जहाँ तक अपना मशीन करना है वहाँ तक आप अपना स्टूल को वर्क करा सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों देख सकते हैं कि यहाँ पे मैंने अपना दूसरा स्लॉट तो लगाने जा रहा हूँ दोस्तों। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे कैसे मेरा स्टूल वर्क कर रहा है आहिस्ता आहिस्ता से एकदम से दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ पे हमने दूसरा स्लॉट भी कंप्लीट कर लिया है, तो उसके बाद हम तीसरा स्लॉट कंप्लीट करने जा रहे हैं दोस्तों। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैं रोटरी टेबल को यानी डिवाइडिंग को कैसे घुमा रहा हूँ और उसको कहाँ पे सेट करना है वो आप देख सकते हैं दोस्तों। तो मैं जैसे मेरे को टाइम मिलेगा मैं आपको डिवाइडर की कैलकुलेशन के बारे में आपके के ऊपर वीडियो बना के आपको दे दूंगा दोस्तों। तब तक के लिए आपको अगर कोई प्रॉब्लम है तो नीचे मुझे कमेंट में बताइए, मैं आपके ज़रूर से ज़रूर हेल्प कर दूंगा दोस्तों। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कि मैं अपना तीसरा स्लॉट भी कंप्लीट करने जा रहा हूँ दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा तीसरा शॉट भी कंप्लीट हो गया है। ये रोटरी डिवाइडिंग का काम ही ऐसा है कि अगर एक बार सेटिंग आ जाए तो उसके बाद सिर्फ आपको डिवाइडर घुमा के मशीन ही करना है, उसके बाद कुछ सेटिंग नहीं करना है दोस्तों। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारा तीसरा स्लॉट भी कंप्लीट हो गया है दोस्तों। तो अब हम इसे थोड़ा सा नाप लेने के बाद यहाँ पे हम अपना चौथा स्लॉट लगाने जा रहे हैं दोस्तों। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मैं कैसे मशीनिंग करता हूँ दोस्तों। आप देख सकते हैं यहाँ पे अभी मैं डिवाइडर घुमा रहा हूँ। तो अब हमारा जॉब कैसे दिखता है आपको एकदम नज़दीक से एंगल से मैं आपको दिखा रहा हूँ दोस्तों। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने घुमा दिया है। अब ये ऊपर का हमें सिर्फ थोड़ा सा हिस्सा कटिंग करना है जिससे कि यहाँ पे हमारा जॉब अच्छे से वर्क करने लगे दोस्तों। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ये मेरा स्टूल भी बढ़िया काम कर रहा है और वो कटिंग भी अच्छे से कर रहा है दोस्तों। क्योंकि ये एच एस का मटेरियल है हार्ड वाला, इसलिए इसके ऊपर मैं होटर लगा रहा हूँ क्योंकि हमारा स्टूल ख़राब ना हो दोस्तों। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हमने तीसरा पॉइंट चौथा पॉइंट भी कंप्लीट कर लिया और चारों पॉइंट में कैसे हमने पीसीडी लगाई दोस्तों। और रोटरी टेबल यानी डिवाइडिंग से आप ये काम कर सकते हैं दोस्तों। दोस्तों हम जो यहाँ पे इंडस्ट्रीज एरिया में इसे हम रोटरी टेबल ही कहते हैं, लेकिन यूट्यूब की भाषा में इसे हम डिवाइडिंग भी कह सकते हैं, इसलिए मैं रोटरी टेबल इसे कहना ज़्यादा पसंद करता हूँ। इसलिए आपको अगर कहीं वीडियो में ऐसा प्रॉब्लम हुआ कि सर इसे रोटरी टेबल कह रहे हैं तो हम इसे डिवाइडिंग क्यों नहीं, सर इसे डिवाइडिंग भी कह सकते हैं दोस्तों आप। तो आप देख सकते हैं कि इसका फिनिशिंग कैसा है और हमने इसके साथ मशीनिंग किया वो कितना हमें यहाँ केयरफुल मिला है दोस्त सकते हैं आप यहाँ पे कि बढ़िया मशीनिंग भी मिला है। और आप देख सकते हैं कि यह जॉब भी हमारा बढ़िया है दोस्तों। तो ये वीडियो अगर आपको पसंद आया तो आप प्लीज़ लाइक का बटन दबा दिए और अगर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत दोस्तों।